अब आप ये सोच रहे हो मैं यहाँ कहाँ जा रहा हूँ। देखते जाओ, मुझे मिलेगा एक टकला, इसका टकला फोड़ूंगा। ये देखो मैंने फोड़ दिया भाई। तुम्हारा भाई बड़ा सुपर स्टार है। अच्छा। अब तुम्हारा भाई थोड़ी लूट करेगा, उसे नॉक कर दिया, फुल अपना पेट भरेगा और फिर बंदों के धड़ाधड़ तोड़ेगा। समझ ये गया। देखो मिल गई मुझे मेरी गर्लफ्रेंड पैरल। ठीक है। मैं जा रहा हूँ इसकी बैंड बजाने है जिसका मैंने फोड़ा था टकला। इससे मेरा क्या फायदा? खिड़की में कूदूंगा, इसका सर फोड़ूंगा। तू रोकेगा मेरे को? अच्छा, मेरे को तू रोकेगा? ठीक है, चल जा, रोक ले बेटा, जा जा जा। मिल गया।